हेलो व्यूवर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल जिसका नाम है टेक्निकल अभी ऑल एक्सप्लेनिंग। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो होने वाला है आपके बहुत ही काम आने वाला है और आप इसको ज़रूर देखिए, ठीक है। तो फाइनली फ्रेंड्स, हम क्या करते हैं, हम जो है आजकल जो मेरे ख्याल से 10वीं का बच्चा और 10वीं के बच्चे से लेकर बूढ़े आदमी तक हर कोई आदमी मोबाइल यूज़ करता है फ्रेंड्स। और मोबाइल यूज़ करना हर किसी को उसकी ट्रेनिंग नहीं मिलती है, तो अपने आप सीख लेते हैं, ठीक है। और हम लोग जो मोबाइल यूज़ करते हैं उसमें कई सारे प्रॉब्लम आ जाते हैं, और प्रॉब्लम आ जाने के बाद हम शायद उन सभी मोबाइल्स को, मतलब सभी लोग मोबाइल्स को प्रोफेशनल्स फिटर्स वगैरह होते हैं जो उन्होंने उस ऐप जो मोबाइल है उसके बारे में कुछ कोर्स और जानकारी होती है उनको, और वो लोग उनके पास वो मोबाइल लेके जाते हैं और वो लोग हमें मोबाइल रिपेयर कर देते हैं एकदम आसानी से। तो हम ये आज के वीडियो में यही जानेंगे, तो हम वो मोबाइल रिपेयर कैसे करते हैं, तो हम मोबाइल रिपेयर करेंगे या नहीं उनके तरह, ठीक है। तो ऐसे ही हम इस वीडियो में जानेंगे। तो फ्रेंड्स, आपकी मदद के लिए मैंने एक ऐप ढूंढ के निकाला है, आपकी ज़रूरत में आएगा वो ऐप, ऐसा मेरा मानना है। तो देखते हैं फ्रेंड्स वो ऐप के बारे में। वो ऐप है मोबाइल रिपेयरिंग के बारे में। तो आपको सभी जानकारी होनी चाहिए, आप मोबाइल यूज़ करते हो तो अभी सभी हार्डवेयर की जानकारी होनी चाहिए आपके मोबाइल में। कौन सा पार्ट कहाँ है, कौन से पार्ट का क्या काम है, कौन सा पार्ट कब गर्म होता है, ऐसी सभी जानकारी आपको होनी चाहिए। उसी के साथ आपके मोबाइल रिपेयरिंग में कौन से टूल्स होते हुए उनका इंडिकेटिंग क्या होता है, उनका मेंटेनेंस क्या होता है, वो सब हम इस वीडियो में जानेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। तो आपको प्ले स्टोर से एक ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी जिसका नाम है मोबाइल रिपेयरिंग बुक, ठीक है। मोबाइल रिपेयरिंग बुक ये ऐप है। यहाँ पे देखिए 4th नंबर पे ऐप है, ये मोबाइल रिपेयरिंग कोर्स बुक इस नाम से एक ऐप है। और इस पर आप देख सकते हो ये आइकॉन बना हुआ है, यहाँ पे ये ऐप है। ये ऐप है, इसको इंस्टॉल कर लेना है आपको। इंस्टॉल करने के बाद यहाँ से ओपन करना है, ओपन करना है यहाँ से प्ले स्टोर से। कोई ओपन करने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरह से इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। और सेकंड पेज मेरे सामने ये खुला है, तो देखते हैं। तो इंडक्शंस टू दिस कोर्स देखते हैं। चैप्टर 1 है इसका, बुक के टाइप है ये ऐप सभी, ठीक है। इसको मैंने खोल दिया है, तो अभी ये ओपन होने लगेगा। थोड़ी सी ऐड से प्रॉब्लम आ सकती है आपको, लेकिन इतना तो आपको सहन करना पड़ेगा फ्रेंड्स। तो लर्निंग आउटकम्स, इसके कुछ इंग्लिश में कुछ लिखा हुआ है, आप चाहे तो पढ़ सकते हो, नहीं तो नहीं भी पढ़ सकते फ्रेंड्स। अगर आपको और बहुत भी यहाँ पे बहुत सारे चैप्टर्स वगैरह दिए गए हैं चैप्टर के हिसाब से। सॉफ्टवेयर फॉल्ट जो है, सॉफ्टवेयर फॉल्ट, हार्डवेयर फॉल्ट जो हम देखेंगे, तो हार्डवेयर फॉल्ट देखेंगे हम लोग। सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ से बहुत सारे ये एडवर्टाइज आ रहे हैं, तो यहाँ पे देख सकते हो आप लोगों को, दे आर मेनी हार्डवेयर फॉल्ट्स, मतलब आपके कौन से फॉल्ट्स यहाँ पे देखने को मिलेंगे आपको हार्डवेयर के। यहाँ पे मैं आपको जूम करके दिखाना चाहूँगा। बैटरी चार्जिंग फॉल्ट्स है, ये मोबाइल फ़ोन बैटरी प्रॉब्लम है, यहाँ पे नेटवर्क नॉट वर्किंग है, और ओवर हीटिंग प्रॉब्लम है, साउंड फॉल्ट है, यहाँ पे बहुत सारे फॉल्ट्स है और उसके सॉल्यूशन आपको यहाँ पे दिए गए हैं फ्रेंड्स। ये बहुत अच्छा पार्ट है इसका। तो उसके हिसाब से आपको कोई भी मान लीजिए हम यूट्यूब पे वीडियो बनाते हैं और उसमें बता देते कि ऐप पे डाउनलोड करिए आप, आपकी मोबाइल की बैटरी इतनी बचेगी, मोबाइल इतना चलेगा, मोबाइल हैंग नहीं होगा, मोबाइल गर्म नहीं होगा, ऐसा हम बता देते हैं। लेकिन आप वो ऐप पे यकीन भी कर लेते हो। तो फ्रेंड्स, कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है, कुछ करने की ज़रूरत नहीं, आपको सब इसी ऐप में मिल जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है। आपको बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएंगे फ्रेंड्स, ठीक है। टूल्स देखिए आप, मोबाइल रिपेयरिंग के टूल्स भी देख सकते हो आप फ्रेंड्स, ठीक है। तो मैं आपको टूल्स दिखा देता हूँ फ्रेंड्स, और वीडियो बहुत लंबा होता जा रहा है, तो दिखा देता हूँ। शोल्डरिंग आयरन है। शोल्डरिंग आयरन जो होता है वो शॉर्ट नॉब का होता है, मतलब जो है उसका नॉब जो है वो स्मॉल होता है, ठीक है। स्मॉल नॉब का होता है वो हमेशा मोबाइल रिपेयरिंग की। और ये देखिए होल्डर है यहाँ पे, मोबाइल यहाँ पे फिट करके आपका मोबाइल हिले डुले नहीं, इसलिए उसको लगा दिया जाता है। शोल्डरिंग वायर है,
यहाँ पे देखिए पीसीबी क्लीनर है, मतलब ये आपके मोबाइल में लगा के आपका मोबाइल घिस के क्लीन कर सकते। जंपर वायर है, यहाँ पे देखिए कटर है, यहाँ पे ये भी कटर है, ये भी कटर है, स्क्रू ड्राइवर है। यहाँ पे बहुत सारे कंपोनेंट्स आपको देखने को मिलेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये देखिए ये बैटरी टेस्टर है, आपकी बैटरी डायरेक्ट इसमें टेस्ट करी जाएगी फ्रेंड्स। तो ठीक है फ्रेंड्स, लगभग आपको सभी समझ में आ गया होगा, ऐसी मेरी उम्मीद है। तो वीडियो यहीं तक था फ्रेंड्स, वीडियो यहीं पे मैं स्टॉप कर देता हूँ। और फ्रेंड्स आपको कमेंट करके बताना है मुझे कि ये आपको ये ऐप कैसा लगा और आपके काम आया है नहीं, आपने कौन सा प्रॉब्लम इससे सॉल्व किया। और फ्रेंड्स आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिए, लाइक कीजिए फ्रेंड्स, ठीक है। बाय।